गाइस, वेलकम मेरा ब्लॉग में स्वागत है। ये शरीर भी बदल गया है, तबीयत खराब है, खांसी सर्दी बुखार कल से 4 बजे तक हुआ है। अभी भी अच्छा नहीं लग रहा है। बस दर्द करता है माथा, बॉडी भी बदल गया है। चेंज कर रहे हैं। और कल डिप्टी भेज रहा था, तबीयत खराब है, डिप्टी रहता है। मैं बोला डिप्टी नहीं जाएंगे, बोला कल छुट्टी मारना। बोला कल की क्यों छुट्टी मारेगा, तो अभी तबीयत खराब है तो अच्छा नहीं लग रहा है। वीडियो बना रहा है, पूरा माथा दर्द है।